हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल क्रेजी एमडी ट्रिक्स में। मेरा नाम है मोहित गंगवार। आज हम लोग उत्तर प्रदेश SSSC यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था 2019 में, उसकी टाइपिंग डेट आपकी आ गई है। वो होने वाली है आपकी 23 जून 2021 से। तो टाइपिंग से संबंधित एक वीडियो आपको मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया है, आप उसको देख सकते हैं। इसके अलावा जो कमेंट्स आ रहे थे कि सर और भी चीजें हमें पूछनी है, तो उन सभी कमेंट्स को पढ़ने के बाद ये 4-5 पॉइंट मैंने और निकाले हैं। निश्चित तौर पर आपको इससे बेनिफिट मिलेगा, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। तो सबसे पहला जो पॉइंट हमें इसमें डिस्कस करना है कि टाइपिंग मैटर या पैसेज कैसा आएगा। बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि मैटर सर कठिन आएगा कि सरल आएगा, या उसमें कितनी जो डिफिकल्टी लेवल है वो उसका कितना रहेगा। तो मैं आपको बता देता हूं, जो टाइपिंग मैटर है वो बहुत ही आपका इजी टू मॉडरेट रहेगा। बहुत ज्यादा उसमें शॉर्टकट कीज का इस्तेमाल नहीं होगा। तो आप ये नहीं है कि बहुत ही एडवांस लेवल का किसी पैसेज की प्रैक्टिस करके जाएं, इसकी कोई जरूरत नहीं है। नॉर्मल पैसेज आपका आता है, बिल्कुल जैसे कोई कहानी दे सकता है या कोई इकोनॉमिक्स पैसेज दे सकता है। तो उसमें जितनी कम से कम शॉर्टकट कीज यूज होंगी वो उस तरीके का पैसेज आपको देखने को मिलेगा। चाहे हिंदी की टाइपिंग हो, चाहे आपकी इंग्लिश की टाइपिंग हो, दोनों में आपको इसी तरीके का पैसेज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट ये भी कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर हम कितनी गलतियां उसमें कर सकते हैं। जैसे कि आप जब अपने लैपटॉप या पीसी पे जब टाइपिंग करते हैं तो उसमें आपको स्पीड के साथ साथ एक्यूरेसी लेवल दिखाता है। तो यहां पर जैसे कि 95% से ऊपर अगर आपका एक्यूरेसी लेवल है तो आपके लिए वेल एंड गुड है। आप इससे ज्यादा गलतियां ना करने का प्रयास करें, ठीक है। तो अगर 95% एक्यूरेसी है तो वेल एंड गुड है। तो ध्यान रखेंगे, इसमें एक्यूरेसी बहुत ज्यादा आपको मिस्टेक नहीं करना, 95% तक आपका सही होना चाहिए। नेक्स्ट है कि टाइपिंग रिजल्ट कब पता चलेगा। तो इसके लिए जैसे ही आप वहां पे एग्जाम हॉल में टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, 5 मिनट का आपको समय दिया जाता है। उन 5 मिनट में आपको टाइप करना होता है। तो वहां पर स्पीड वो ऑन द स्पॉट दिखा देता है। जैसे ही आपकी टाइपिंग कंप्लीट होती है वो आपको बता देगा कि आपकी 25 वर्ड पर मिनट है या कितनी है, ठीक है। तो टाइपिंग रिजल्ट तुरंत पता चल जाएगा, बट ऑफिशियली हो सकता है कि बाद में आपको दिया जाए। तो बाद में भी जो सिलेक्टेड कैंडिडेट की पूरी लिस्ट है वो आपको बाद में भी दी जाएगी। लेकिन जो रिजल्ट है कि आपको बिल्कुल एहसास हो जाएगा कि हाँ मेरा ये टाइपिंग निकल गया है, वो आपको तुरंत पता चल जाएगा। अगला जो पॉइंट है इसमें कि शॉर्टकट कीज का प्रयोग कितना होगा। तो निश्चित तौर पर शॉर्टकट कीज का प्रयोग आपका होता है इसमें, लेकिन बहुत ज्यादा शॉर्टकट कीज का प्रयोग नहीं होता है। तो ध्यान रखेंगे, हमें जो हिंदी में शॉर्टकट कीज होती हैं, जैसे कि आपका क्वेश्चन मार्क हो गया, ये जो शॉर्टकट कीज है इसमें आपको जो क्वेश्चन मार्क है इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है कि इसकी जो शॉर्टकट कीज क्या होती है। Alt 063 Alt 063 ये इसकी शॉर्टकट कीज होती है। या सिंगल इन्वर्टेड कामा आपको ध्यान रखना है कि इसकी शॉर्टकट कीज क्या है। या डबल इन्वर्टेड कामा है, इसकी शॉर्टकट कीज क्या है। या जो विस्मयादि बोधक चिन्ह होता है इसकी जो शॉर्टकट की है वो क्या है। या ब्रैकेट जब बंद होती है। तो इन शॉर्टकट कीज की आपको ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, लेकिन और जो शॉर्टकट कीज होती हैं उनसे आपको बचना है। जैसे इस तरीके के जो कीज या सिंबल होते हैं इनका कोई भी यूज नहीं होता है। आप इसको याद करने या उसमें अपना समय बर्बाद ना करें। क्वेश्चन मार्क, सिंगल इन्वर्टेड, डबल इन्वर्टेड, अथवा ये विस्मयादिबोधक चिन्ह, इतनी आप प्रैक्टिस कर ले जाइए, इतना ही आपको यूज होगा वहां पर। और बहुत ही कम यूज होता है। ये डराने वाली बातें हैं कि हमें ये नहीं पता है तो हमारा एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं होता। मैं खुद दे चुका हूं, मैं आपको बता रहा हूं। यही 3-4 सिंबल हैं हिंदी में जिनका इस्तेमाल ज्यादा होता है। लेकिन जो पैसेज आपको एग्जाम हॉल में मिलेगा तो हो सकता है 2 या 3 बार क्वेश्चन मार्क या सिंगल इन्वर्टेड का यूज हो जाए, लेकिन इससे ज्यादा कोई भी जो है आपको प्रयोग में नहीं लाना है। तो ये हो गया आपको शॉर्टकट कीज का प्रयोग कितना होगा। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है मैटर ऑनलाइन होगा या फिर पेपर से देखकर। तो आपको कोई कागज नहीं दिया जाएगा कि आपको कागज में मैटर लिखा हो और उससे कहा जाए कि ये देख देख के अपने लैपटॉप या पीसी में टाइप करना है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आपको जो मैटर टाइप करना है वो लैपटॉप या पीसी पर ऑलरेडी लिखा रहेगा और उसके नीचे एक बॉक्स रहेगा, उसमें आपको टाइप करना है। तो जो वर्ड आप टाइप करेंगे
अगर वो सही टाइप होता चला जाएगा तो वो ग्रीन होता चला जाएगा, ठीक है। और अगर जहां पर भी आप गलती करते हैं, चाहे इवन मात्रा की गलती हो या फुल स्टॉप की गलती हो या जिस भी सेक्शन में आप गलती करते हैं, वो पोर्शन आपका टाइपिंग मैटर में रेड शो करेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखेंगे कि मैटर ऑनलाइन होगा तो ऑब्वियसली मैटर ऑनलाइन आपको ही टाइप करना है। लैपटॉप में ही मैटर लिखा होगा, लैपटॉप में ही आपको टाइप करना है, ओके, या पीसी में ही टाइप करना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि कीबोर्ड कैसा मिलेगा। तो बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उनमें कंफ्यूजन रहता है कि सर कीबोर्ड कैसा रहेगा, बहुत हार्ड टाइप कर रहा होगा ऐसा कीबोर्ड चाहिए होगा, या बहुत ही सॉफ्ट कीबोर्ड रहेगा कि एक की बिल्कुल हल्के से प्रेस करने पर ही मैटर टाइप होने लगेगा। तो हाँ, यहाँ पर लखनऊ अलीगंज में ही जो आपका सेंटर है, पूरे उत्तर प्रदेश का इसका टाइपिंग का यहीं पर होता है, अलीगंज लखनऊ में ही। तो आपको ध्यान रखना है कि जो आपकी जो कीबोर्ड है वो बहुत ही आपको सॉफ्ट दे दिया जाएगा, ठीक है। तो बहुत ज्यादा हार्ड प्रेस करने की आपको जरूरत नहीं रहेगी, और जो कीबोर्ड रहेगा उसकी जो कंडीशन है वो भी बहुत अच्छी रहेगी। अब सारे सिस्टम अपडेट हो गए हैं, तो आपको मैटर देखने में या कीबोर्ड से टाइप करने में या किसी भी अन्य तरीके से बैठने में या हाथ रखकर टाइप करने में किसी भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। बस आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए। तो ये सभी पॉइंट मैंने डिस्कस कर लिए हैं, ये 6 पॉइंट। तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं। अगर इसके अलावा भी आपकी कोई क्वेरी बची हो इस एग्जाम से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा कि और क्या क्या दिक्कतें आ सकती हैं। तो आप जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही हो आप वहां पर कमेंट बॉक्स में लिखकर छोड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर ज्यादा से ज्यादा कीजिए, जिससे कि और भी स्टूडेंट जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनको भी निश्चित तौर पर बेनिफिट मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।